الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن عمرو بن عبسة رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله من معك على هذا الأمر قال حر وعبد قلت يا رسول الله ما الإسلام قال طيب الكلام وإطعام الطعام قلت يا رسول الله ما الإيمان قال الصبر والسماحة الحديث رواه أحمد بن حنبل تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد مسند احمد کی لمبی حدیث کا ایک ٹکڑا پڑھا گیا. اس حدیث کے راوی ہیں عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ، مشہور صحابی ہیں. جب یہ پہلی مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سوالات کیے، تقریباً 8 یا 9. حدیث کے اندر انہی سوالات کو مذکور کیا ہے، ذکر کیا ہے. عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے جاہلیت کا زمانہ پایا، لیکن ان پر اللہ کا کرم یہ تھا کہ انہوں نے جاہلیت کے زمانے میں بھی شرک نہیں کیا، شرک سے بچے رہے، شرک کا ہمیشہ انکار کرتے رہے، حق کی تلاش میں رہے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث کیا، بھیجا. عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں بکریاں چرایا کرتا تھا، اور بکری بھی ایسی جگہ پہ میں چراتا تھا جہاں سے مکے کا راستہ گزرتا، مکے کے لوگ آنے جانے والے وہاں سے گزرتے، اور میرا یہ معمول تھا کہ میں وہاں سے مکہ سے آنے والے لوگوں کے سے پوچھتا مکہ کا کیا حال ہے. لوگ بولتے بہت اچھا، بہت بڑھیا. اسی معمول کے مطابق ایک دن میں بکری چرا رہا تھا، وہاں سے ایک انسان گزرے مکے سے، میں نے پوچھا مکے کا کیا حال ہے. کہا مت پوچھو، زلزلہ آ گیا ہے، طوفان سا مچ گیا ہے، کوہرام مچا ہوا ہے،
कहा क्या हुआ? कहा होना क्या था? मोहम्मद नामी शख्स ने कहा है कि अल्लाह ने मुझे नबी बनाकर भेजा है। अब सारे मक्के वाले उनको बुरा भला कह रहे हैं, उनको कत्ल करने के दर पे हैं। अमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि ये सुनकर मैं बहुत खुश हुआ, लेकिन क्योंकि मेरी तलाश ही यही थी, बकरियों को छोड़ा, मक्का आए, खुफिया तौर पर लोगों से मालूम किया मोहम्मद कौन है, कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं। मालूम हुआ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर पहुँचे। पहुँचने के बाद उन्होंने पहला सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मम माक अला हाजल अम्र, आप नबी हैं? हाँ मैं नबी हूँ। क्या पैगाम है, क्या पैगाम लेकर आए हैं आप? अपना पैगाम बतलाया, इस्लाम की तालीम दी, दर्स दिया। कहा अच्छा, आपका जो ये पैगाम है, आप जो ये पैगाम लेकर आए हैं, कितने लोगों ने अब तक आपकी बात मानी, कितने लोग आपके साथ हैं, कौन लोग हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुर्रुन व अब्दुन, आज़ाद भी है, ग़ुलाम भी है। मुझ पर ईमान लाने वाले आज़ाद भी हैं और ग़ुलाम भी मुझ पर ईमान लाए हैं। इसमें इशारा ये भी था कि मैं जो इस्लाम लेकर आया हूँ, मैं जो दीन लेकर आया हूँ, ये किसी एक ख़ास तबके के लिए नहीं, किसी एक ख़ास शहर के लिए नहीं, ख़ास लोगों के लिए नहीं, हर शख्स के लिए है, चाहे वो आज़ाद हो चाहे वो ग़ुलाम हो। कहा अच्छा, दूसरा सवाल, मल इस्लाम, आप इस्लाम की दावत दे रहे हैं, इस्लाम का पैगाम लेकर आए हैं, मल इस्लाम, इस्लाम है क्या चीज़, इस्लाम की तालीम क्या है, इस्लाम की खूबी क्या है, इस्लाम के अहकाम क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीबुल कलाम व इतआमुत ताम, भूखों को खाना खिलाना, यतीमों को खाना खिलाना, तीबुल कलाम, और अच्छी बात करना। हमेशा इंसान अच्छी बात करे, अच्छी ज़ुबान इस्तेमाल करे, मुंह खोले तो सही बोले वरना खामोश रहे। इस्लाम ने इसलिए ज़ुबान पे बहुत उभारा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि क़यामत के दिन वो इंसान अल्लाह की नज़र में सबसे बुरा होगा। क़यामत के दिन वो इंसान अल्लाह की नज़र में सबसे बुरा होगा, सबसे घटिया होगा, जिसकी ज़ुबान की वजह से लोग उससे मिलना छोड़ दें, लोग उससे सलाम करना छोड़ दें, लोग उसके पास आना जाना छोड़ दें, जिसकी ज़ुबान की वजह से लोग मिलना छोड़ दें। फिर तीन खड़ा है, फला ऐसा है वैसा है, आपसे मिलना छोड़ दे, रास्ता काटने लगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा इंसान अल्लाह की नज़र में क़यामत के दिन सबसे गिरा हुआ होगा। इसीलिए ख़ास तौर पर हुक्म दिया, फल यकुल खैरन अव लियस्मुत, बोलो तो अच्छी बात बोलो वरना खामोश रहो, मुंह खोलो सही बोलो वरना चुपचाप रहो। सहाबी रसूल उकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, आकर सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह मन नजात, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, निजात कैसे मिलेगी, कामयाबी कैसे मिलेगी, क्या करना पड़ेगा, कहाँ जाना पड़ेगा? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमसिक लिसानका, अपनी ज़ुबान को काबू में रखो, सही इस्तेमाल करो, वली असाक भाई तुक, खाली वक्त अपने घर में गुजारो, वबकी आला खतीयतिक, और गलती हो जाए, कोताही हो जाए, अपनी गलती पे नादिम हो, शर्मिंदा हो, रो। तो निजात की तीन शर्तें अल्लाह के रसूल ने बतलाई। पहली शर्त, अमसिक लिसानक, अपनी ज़ुबान को काबू में रखो।
तीबुल कलाम, अच्छी बात कहो, किसी को तकलीफ ना हो, किसी को ईजा ना पहुंचे, किसी को रंज ना हो। आज हमारा क्या हाल है, हमारे नौजवान भी हमारे बूढ़े भी फजूल बकवास में लगे हैं। महफिल जमी हुई है, कोई मैच को लेकर आपस में लड़ रहा है, कोई हीरो हीरोइन को लेकर लड़ रहा है, कोई खिलाड़ी को लेकर लड़ रहा है, और बाज़ दफ़ा तो इसकी वजह से आपस में झगड़े तक की नौबत आ जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी के अच्छे मुसलमान होने की पहचान यह है कि वो बेकार बातों में ना पड़े, फजूल बातों में ना पड़े, बिला ज़रूरत नहीं बोलता, ज़रूरत के वक्त भी बड़ी एहतियात से काम लेता है कि मेरी ज़ुबान से कोई ऐसे अल्फाज ना निकल जाए कि मेरी गिरफ्त हो जाए, किसी को तकलीफ़ हो जाए। अगर कोई गाली भी दे, अगर कोई बुरा भी कहे, बेचारा वहाँ से चुपचाप गुजर जाता है, उससे झगड़ता नहीं। तिर्मिज़ी शरीफ की रवायत है न, इनिमरुउन शतमा का व आयरा का बेमा यालमु फीका फला तुअय्यिरहु बिमा तअलमु फीही। इनिमरुउन शतमा का, अगर कोई इंसान तुझे गाली दे, व आयरा का बिमा यालमु फीका, और तेरे अंदर कोई कमी है, कोई ऐब है, तेरे किसी राज को सामने वाला जानता है और आपस में तकरार हो गया, झगड़ा हो गया, उसकी वजह से वो तेरे राज को फाश कर रहा है, तुझे गाली दे रहा है, तुझे नुकसान कर रहा है, फला तो आयुर हो, तो उसके अंदर जो राज है जो तुम जानते हो, तुम उसको बयान ना करो, उसका बवाल उसी पर है। आपका काम है कालू सलाम, खामोश रहना। उसने हार दिलाया, उसने आपकी ऐब जुई की, वबाल उस पे है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद नबूवत में, आपकी मौजूदगी में, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, दो सहाबी के बीच में आपस में तकरार हो जाता है। सहाबी कौन थे? अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। किसी बात को लेकर बहसो मुबासा हो गया, तकरार हो गई। अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कहा, यबनस सौदा, ए काली कलोटी औरत के बेटे। बिलाल हबशी काले थे, हबशी नस्ल थे। कहा, ए काली औरत के बेटे। इतना कहना था, बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत तकलीफ हुई, बड़ा सदमा पहुंचा, मायूस, सर झुकाकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं काला हूं, इसमें मेरी क्या कमी है, मैं तो अपने हाथ से अपने आप को नहीं बनाया, अल्लाह ने पैदा किया है, मेरी माँ काली है, अल्लाह ने बनाया। आपके सहाबी अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मेरे काले होने पर मुझे ताना दिया, मुझे आर दिलाया, मुझे शर्म दिलाई, ये अपने सौदा कहा है काली औरत के बेटे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुनना था, आप गुस्से में कहा, आईना अबू ज़र, अबू ज़र कहाँ है, बुला कर लाओ। अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह को बुला कर लाया गया। कहा, अबू ज़र, इस्लाम ले आए हो, कलमा पढ़ चुके हो, अभी मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूं, उसके बावजूद जाहिलियत वाले काम, जाहिलियत वाले आसार तुम्हारे अंदर मौजूद है, अब भी मैं तुम्हारे दरमियान हूं, तुमने कैसे कहा काली औरत के बेटे। कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गलती हो गई, अब ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी। वहां से निकले, जाकर जमीन पर गिर गए, अपने चेहरे को जमीन पर रगड़ने लगे। लोगों ने उठाया, आप ऐसा ना करें। कहा, मैं यहां से नहीं उठूंगा जब तक बिलाल आ करके मेरे चेहरे को अपने कदम से ना रौंदे, मेरे चेहरे पर अपना पांव ना रखे, उस वक्त तक मैं यहां से नहीं उठूंगा। कहा,
लोगों ने जाकर बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला से कि ऐसा ऐसा अबू ज़र ज़मीन में गिरे हुए हैं, आपको बुला रहे हैं। बिलाल हबशी गए, कहा मेरे भाई उठ जाओ। कहा बिलाल मैं उठ नहीं सकता, मुझसे इतनी बड़ी गलती हो गई, जाहिलियत वाले आमाल मैंने कर डाले। जब तक आप अपना पांव मेरे चेहरे पर नहीं रखेंगे, मेरे चेहरे को नहीं रोदेंगे, उस वक्त तक मैं नहीं उठूंगा। बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी के सहाबी थे, नबी से तालीम पा चुके थे। कहा अबू ज़र मेरे भाई, जो पेशानी रब के सामने झुकती है, जिस पेशानी से आप रब के लिए सजदा करते हैं, उस पेशानी पे, उस चेहरे पे बिलाल अपना कदम नहीं रख सकता। उठाए, दोनों गले मिले, रोने लगे। तो तीबुल कलाम व इतामु ताम, अच्छी बात कहिए, किसी को रंज ना पहुँचे, किसी को गम ना पहुँचे, किसी को तकलीफ ना हो, क्योंकि अगर किसी को तकलीफ हुई तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो इंसान अल्लाह की नज़र में सबसे गिरा हुआ होगा कयामत के। तो दूसरा सवाल, मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? तीसरा सवाल, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मल ईमान, इस्लाम तो आपने बतला दिया, ईमान क्या चीज़ है? ईमान किसको कहते हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सब्र वस्समाहा, सखावत से काम लेना, दरगुजर से काम लेना और सब्र से काम लेना। दुनिया में कोई भी मुसीबत आ जाए, कोई भी रंज आ जाए, कोई भी तकलीफ आ जाए, कैसी भी आजमाइश आ जाए, किसी की वफात हो जाए, रब का फैसला समझ कर, उस समझ कर उस पर राजी रहना। फायदा क्या होगा? तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कहा कि जब किसी इंसान का बच्चा मर जाता है, किसी का छोटा बच्चा वफात पा चुका होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हालांकि जानता है सब उसके हुक्म से होता है, फरिश्तों से पूछता है कि तुमने मेरे बंदे के बच्चे की रूह निकाल ली? नाम या रब्बी, हां मैंने ऐसा कर दिया। कबज तुम समरत फुआदी, उसके दिल का फल तुमने ले लिया? नाम या रब्बी, मैंने ऐसा किया। अच्छा, माजा काल आप दी, उसके बच्चे की तुमने रूह निकाली, बच्चा सबको प्यारा होता है। माजा काल आप दी, जिस वक्त मेरे बंदे के बच्चे की रूह तुमने कब्ज की, उस वक्त मेरे बंदे के जुबान से क्या निकला, मेरे बंदे ने क्या कहा उस वक्त? हमीदा का वस्तर जा, या अल्लाह तेरे बंदे ने एक तो तेरी तारीफ की, वस्तर जा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, अच्छा मेरी तारीफ की ऐसे मौके पर, ऐसे वक्त में। कहा नाम या रब्बी, कहा मेरे बंदे ने सब्र का मुजाहिरा किया और मैं उसका बदला ना दूं? फरिश्ते को अल्लाह रब्बुल आलमीन उसी वक्त हुक्म देता है, जन्नत के अंदर जाओ और मेरे इस साबिर बंदे के लिए एक ऐसा आलीशान बिल्डिंग बनाओ, एक ऐसी आलीशान इमारत बनाओ और उस पे लिख दो बैतुल हम्द, तारीफ के बदले में मिला हुआ घर। दुनिया में हम भी घर बनाते हैं, फला मंजिल फला मंजिल फला मंजिल, और कोई खूबसूरत हो सब तारीफ करते हैं, लेकिन जन्नत के अंदर एक साबिर बंदे को, सब्र करने वाले बंदे को जो इनाम मिलेगा, उस पर लिखा हुआ होगा अल बैतुल हम्द, तारीफ के बदले में मिला हुआ घर, वो इमारत इतनी शानदार होगी, इतनी आलीशान होगी, दूसरे लोग देखकर अश अश करेंगे, काश दुनिया के अंदर मैं भी सब्र से काम ले लेता। बल्कि लिखने वालों ने तो लिखा है कि जो उस इमारत को देख करके, साबिर के इनाम और इकराम को देख करके दूसरे लोग ख्वाहिश करेंगे, काश दुनिया के अंदर मुझे कैंचियों से काटा जाता और मैं उस पर सब्र कर लेता, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आज मुझे भी ऐसे इनाम से नवाज़े।
तो मल ईमान, ईमान क्या है? अल्लाह के रसूल कहा अस्सब्र व समाह, सब्र से काम लीजिए, व समाह और सखावत से काम लीजिए। चौथा सवाल, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युल इस्लाम अफजल, सबसे अफजल इस्लाम क्या है, सबसे अच्छा मुसलमान क्या है? इस्लाम तो ले आए, लेकिन उनमें सबसे बेहतर मुसलमान कौन माना जाएगा, सबसे अच्छा इस्लाम किसके पास होगा, ये पहचान बतला दीजिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, मशहूर हदीस बारहा सुनते हैं कि जिसकी जुबान से, जिसके हाथ से उसका दूसरा मुसलमान भाई महफूज रखे, महफूज रहे। इस हदीस को अपने सामने रखकर अपना मुहासबा करना है कि हमारा शुमार कौन से मुसलमान में, मुसलमानों में से है अफजल मुसलमानों में से। सहाबी का सवाल क्या, अफजल मुसलमान कौन है? कहा जिसकी जुबान से, जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, पड़ोसी महफूज रहे, भाई महफूज रहे, खानदान के लोग महफूज रहे। लेकिन अल्लाह रहम करे हमारे हालात पर, क्या हाल है हमारे मुआशरा का, हमारे समाज का, आप सब जानते हैं, बयान करने की ज़रूरत नहीं, वक्त भी नहीं है। पांचवा सवाल, अय्युल ईमान अफजल, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अफजल इस्लाम तो आपने बतला दिया, इस्लाम बतला दिया, ईमान बतला दिया, लेकिन ये बतलाइए अय्युल ईमान अफजल, सबसे अच्छा मुसलमान, सबसे अच्छा मोमिन किसको कहा जाएगा? सबसे बेहतर ईमान वाला मोमिन किसको कहा जाएगा, ये भी बतला दीजिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुल्कुन हसनुन, जिसका अखलाक अच्छा हो, जिसका अखलाक अच्छा हो, सबसे अच्छा, सबसे बेहतर मोमिन वो होगा। हमारा अखलाक क्या है? अल्लाह रहम करे अखलाक के मामले में मुसलमानों से गिरा हुआ और कोई दुनिया की और कोई कौम नहीं। हालांकि अखलाक के बारे में क्या कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक्रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा अहासिनकुम अखलाका, कि लोगो मेरे सहाबा तुम भी सुन लो और अपने तुम्हारे बाद आने वाले लोगों के लिए भी हुक्म है कि कयामत के दिन सबसे ज्यादा महबूब वो शख्स होगा, सबसे ज्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा, मजलिसन यौमल क़ियामा अहासिनकुम अखलाका, जिसका अखलाक सबसे बेहतर होगा, जिसका अखलाक सबसे बेहतर होगा। अखलाक की फजीलत कयामत के दिन मोमिन के मीज़ान में अखलाक से भारी और कोई चीज़ और कोई अमल नहीं होगा। बल्कि एक हदीस में तो अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, अम्मा आयशा बयान करती हैं कि एक इंसान शब्बेदारी करता है, तहज्जुद पढ़ता है, नफली रोज़े भी रखता है, धड़ल्ले से खूब रखता है, और एक इंसान दूसरा वो है जो सिर्फ फ़र्ज़ नमाजों का अहतमाम करता है, फराइज का अहतमाम करता है, नवाफिल का अहतमाम नहीं करता। जो सिर्फ फराइज का अहतमाम करता है लेकिन उसके अखलाक अच्छे हैं, और जो नवाफिल का भी अहतमाम करता है, तहज्जुद का भी अहतमाम करता है, जिसका अखलाक अच्छा है, सवाब में वो भी नफली और तहज्जुद पढ़ने वाले के बराबर है। किसमें? अखलाक की वजह से। एक इंसान रात को उठकर तहज्जुद पढ़ता है, नवाफिल पढ़ता है, एक इंसान सिर्फ फ़र्ज नमाज पढ़ के सो जाता है, लेकिन उसका अखलाक अच्छा है, उसके मामला अच्छे, उसके किरदार अच्छे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवाब में वो भी शब्बेदारी करने वाले के बराबर है। और तीसरी हदीस में तो ये फरमाया कि जिसका अखलाक अच्छा होगा क़यामत के दिन मैं जन्नत के सबसे बुलंद हिस्से में उसको एक घर दिलाऊँगा। अब हमारे ऊपर है कि हम में का कौन शख्स नबी का महबूब बनना चाहता है। दुनिया के अंदर कोई बड़ा ओहदा वाला हो उसके करीब जाने के लिए कितनी कोशिश करते हैं हम, कितनी मेहनत करते हैं हम,
अब ये हमारे ऊपर है कयामत के दिन, कौन नबी का महबूब बनना चाहता है, कौन नबी का प्यारा बनना चाहता है, कौन नबी के करीब होना चाहता है। फार्मूला एक ही है, अहासिन को मखलाका, जिसका अखलाक सबसे बेहतर हो। और हदीस का अगला टुकड़ा भी सुनिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व अब गज़ुकुम इलैया व अब अदुकुम मिन्नी यौमल क़ियामत अस्सरसारून वल मुतशद्दिकून वल मुतफहिकून। तिर्मिज़ी शरीफ की रवायत। ये तो करीब होने की बात हुई, और कयामत के दिन सबसे ज़्यादा नापसंद, सबसे ज़्यादा बुरा, वह अबअदुकुम मिन्नी, और मुझसे सबसे ज़्यादा दूर वो इंसान होगा कयामत के दिन, अस्सरसारून, बहुत बातून, फजूल बकवास करने वाला, बेहूदा बकवास करने वाला, किसी बात की ज़रूरत नहीं है, खाम खा बाल की खाल निकालने वाला। वलमुतशद्दिकून, गाल फुला फुला कर तकल्लुफ से बातें करने वाला, अपनी तरफ से बना बना कर बातें करने वाला, ताकि सामने वाला पर रोब डले, उस पर जमाए कि हाँ फलां साहब है, तकल्लुफ से बातें करने वाला। वलमुतफहिकून, और तकब्बुर से बातें करने वाला। ये तीन इंसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन सबसे ज़्यादा दूर और मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा बुरा यही होगा, जो बहुत बातूनी हो और बना बना कर बातें करने वाला हो। तो इससे ज़रा बचने की ज़रूरत है। तो सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह अय्युल ईमान अफजल, सबसे अफजल ईमान क्या है? तो नबी अकरम ने फरमाया खुलकुन हसनुन, जिसका अखलाक सबसे अच्छा होगा, सबसे अच्छा मोमिन वो कहलाएगा। अगला सवाल, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्यु सलात अफजल, सबसे अफजल नमाज कौन सी है? वो नमाज बतलाइए जो अल्लाह के नज़दीक मकबूल भी हो और नमाजी के लिए अजर व सवाब का बाइस भी बने, सवाब मिले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तूलुल कुनूत, जिसमें लंबा क़याम किया जाए, जिसके अरकान को पूरा किया जाए, अभी खड़े हैं अभी सजदे में चले गए, जिसमें दुआएं पूरी पढ़ी जाए, जिसके अरकान का वाजिबात का ख्याल रखकर किया जाए, सबसे अफजल नमाज वो है। अच्छा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल हिजरत अफजल, सबसे अफजल, सबसे बड़ी हिजरत क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंतह जुरा मा करिहा रब्बुक, सबसे बड़ी हिजरत, सबसे अफजल हिजरत यह है कि जो तेरे रब के नज़दीक नापसंद है उन चीज़ों को छोड़ दो। जितनी चीज़ें तुम्हारे रब के नज़दीक बुरी है, नापसंद है, उन चीज़ों को छोड़ दो। लेकिन हमारा हाल क्या है? जो हमारा नफ्स कहेगा, जो हमारा दिल कहेगा, हम वो करेंगे, चाहे रब के नज़दीक कैसी भी हो। अभी आज 28 तारीख है तकरीबन, आज के बाद 2-3 दिन बाद हैप्पी न्यू ईयर जश्न हर मुसलमान मना, अक्सर मुसलमान मनाते हैं। छतों पे डीजे लगता है साहब, गाने, क्या कहने, अच्छे पकवान, जश्न मनता है। और इससे भी आगे निकलकर हमारे कुछ भाई मुसलमान, गैरों की बात मैं नहीं करता, हमारे कुछ मुसलमान ऐसे भी हैं जो न्यू ईयर का जश्न मनाने के लिए अपने शहर को छोड़कर एक ख़ास शहर में जाते हैं, ऐसा शहर जहां पर अय्याशी हो नए साल की आमद पे, जहां पे फहाशी हो, जहां पे नाच और गाने का रिवाज हो। ये वो मुसलमान हैं जो जुमे के दिन भी पहले जिनको आने की तौफीक नहीं होती, और यही मुसलमान रस्म व रिवाज को मनाने के लिए, खुराफात को मनाने के लिए, बुराई के लिए दुकानें बंद कर कर 10 दिनों के लिए, हफ्ते के लिए बाहर टूर पे जाते हैं, सिर्फ हैप्पी न्यू ईयर का जश्न मनाने के लिए। कहाँ चली गई हमारी गैरत? हम यहूदियों, यहूदों नसारा के नक्श कदम पर चलने लगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम यहूदों नसारा को अपना दोस्त ना बनाओ, वो तो आपस में तो अपने दोस्त हैं, जो तुम में का जो मुसलमान उनसे दोस्ती करेगा वो उन्हीं में से माना जाएगा। हमारा क्या हाल है? ठंडी का मौसम है, ये फजूल, ये इसराफ, किसी गरीब के लिए कंबल का इंतज़ाम करवा दीजिए,
किसी गरीब के लिए स्वाटर का इंतज़ाम करवा दीजिए, किसी गरीब को लिहाफ और कंबल का इंतज़ाम करवा दीजिए, वो गरीब रात को पूरी नींद सोएगा, सुबह उठकर आपको दिल से दुआ देगा, और उसके दिल से निकली हुई दुआओं की बदौलत अल्लाह आपके माल में, अल्लाह आपकी जान में इजाफा फरमाएगा, बरकत अता फरमाएगा। निसाई शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस उम्मत के गुरबा, कमज़ोर, लाचार, नादार, मजबूर, मोहताज लोगों की दुआओं की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन इस उम्मत की मदद करता है। अगर हम में का जो मालदार शख्स है, जिसको अल्लाह ने दिया है, जो साहब सरवत है, जो नादारों की, गरीबों की, फ़कीरों की मदद करते हैं, वो फ़कीर दिल से दुआ देता है, उसकी दुआओं के असर की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके माल में और इजाफा फरमाएगा और बरकत फरमाएगा। क्या खुराफात में आप पड़े हुए हैं जो हमारा दीन नहीं, हमारा दीन से जिसका ताल्लुक नहीं, हम उन खुराफात में पड़े हुए और अपने ईमान को, अपने इस्लाम को बिगाड़ रहे हैं, इससे बचने की ज़रूरत है। तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युल हिजरत अफजल, सबसे अफजल हिजरत क्या है? अल्लाह के नबी ने फरमाया अंतहजुरा मा करीह रब्बुक, जो तुम्हारे रब को नापसंद हो उसको छोड़ दो। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युल जिहाद अफजल, सबसे अफजल जिहाद क्या है, सबसे सवाब वाला जिहाद क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इंसान अपनी जान के साथ, अपने माल के साथ मैदान जंग में निकले और किसी चीज़ को लेकर वापस ना आए, सबसे अफजल, सबसे बड़ा मुजाहिद वो है। आखिरी सवाल, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सआत अफजल, दिन और रात में 24 घंटे होते हैं, इन 24 घंटों में सबसे अफजल घड़ी, सबसे अफजल वक्त कौन सा है जो हम, मैं अपने रब से करीब हूं, अपने रब से दुआ करूं, मनाजात करूं? कहा जौफुल लैल अखीर, रात का आखिरी हिस्सा, रात का आखिरी हिस्सा, उठ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पे आ जाता है, ऐलान करता है कोई तौबा करने वाला है, कोई मांगने वाला, सबसे अफजल घड़ी वो है। तो ये 9 सवाल थे जो अमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किए, ताकि वो सवाल करके उसके नॉलेज मुझे हो जाए और अपने आप को उस पर उतारूँ। तो हमें भी पढ़कर, हमें भी सुनकर कोशिश हमारी ये होनी चाहिए कि हम भी उन पर अमल करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए, जब तक ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रखे, जब हमारा खात्मा हो ईमान बिल खैर पे हो।